मम्मी का कॉल। जी बोलिए मम्मी जी। अच्छा मार्केट से सामान लाना है तो बोलिए क्या लाना है। क्या क्या कहा? 6 किलो प्याज? इसमें तो मेरा पूरा घर जाएगा। एक काम करता हूँ, कोई बहाना देके पापा से मंगवा लेने कहता हूँ। मम्मी जी, मेरा बाप दुबई में कोई तेल नहीं बेचता जो आप इतना डिमांड कर रही हो। लेकिन आप चिंता मत कीजिए, शायद आपके पति परमेश्वर बेचते हो, तो आप उनसे एक बार पूछ के क्यों नहीं देखती। मावशीची घाण सीधा बोलना नहीं लाने काय ते यार यामध्ये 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 कुणाचा